अगर हम अपने सोल की पिक्चर देखें, आज का नौजवान, मैं, मुझ समेत आप लोग, हमारे सोल की अगर डिपिक्शन हो ना सामने, तो पता है कैसा होगा? फटा हुआ, होल्स होंगे उसमें। कमीज होगी, एक कमीज फॉर एग्जांपल आप सोचें एक कमीज है, वो हमारा सोल है। एक फटा हुआ होता है कि जैसे ऐसे बिल्कुल परफेक्ट सुराख। हमारा सोल ऐसा नहीं है। हमारा सोल है ऐसा फटा हुआ कि यहाँ से ना यूं फटा हुआ, थ्रेड्स निकले हुए। दिस इज व्हाट आवर सोल इज एंड इट नीड्स मेंटेनेंस राइट नाउ. We need to go into maintenance mode and we need to give our souls time to repair itself.